आज हम बात करेंगे एंटीबायोटिक के बारे में जो आपकी बैक्टीरियल इन्फेक्शन को इफेक्टिवली कम करता है। और अगर आपको बहुत ज्यादा सोर थ्रोट है, निमोनिया है, यूआरटीआई या एलआरटीआई या सॉफ्ट टिश्यू इन्फेक्शन में आप इस मेडिसिन को यूज कर सकते हैं। ये जो मेडिसिन है वो है एजिथ्रोमाइसिन। एजिथ्रोमाइसिन जो है वो एजी 250 के नाम से एजी 500 mg में ये आती है। इस मेडिसिन को आप 4 डेज तक ले सकते हैं, या फिर अगर आपको निमोनिया की कंडीशन ज्यादा है तो इसे आप लंबे समय तक ले सकते हैं। या आपका सोर थ्रोट या कोल्ड या कफ या कोई भी सीजनल आपको अगर एलर्जिक कंडीशन होती है, उसमें ये जो एंटीबायोटिक है बहुत ज़्यादा सेफ एंड इफेक्टिव होता है।